माय नेम इज़ मोहम्मद अमीन कबू। मैं कश्मीर का रहने वाला हूँ। अच्छा, मेरी एज 39 ईयर है। मुझे प्रॉब्लम गले की थी। मुझे चेस्ट मुझे श्रीनगर में इलाज कर रहे थे। इनकेस मुझे प्रॉब्लम दूसरी थी, मतलब मैं सांस नहीं ले रहा था, मुझे अटक रही थी सांस। तो शुक्र अल्लाह का, जब मैं यहाँ पे मतलब हमारा रिलेटिव एक है मोहम्मद हफीज़ वाट साहब, वो यहाँ पे आए तो उन्होंने आपका नाम मतलब यहाँ पे बोला कि डॉक्टर अग्रवाल साहब है, आप यहाँ पे आए, जैसे आपका इलाज होगा। तो मैं यहाँ पे आ गया। मुझे इतनी प्रॉब्लम थी, मैं चल भी नहीं सकता था, मुझे इतनी घुटन महसूस हो रही थी। जो ही मैं इधर पहुँचा, मेरा इलाज हो गया शुक्र अल्लाह का। मुझे 95 मतलब रिकवर हो गया प्रॉब्लम। जो मुझे प्रॉब्लम थी उससे 95% मुझे रिकवरी हो गई आपको प्रॉब्लम। क्या प्रॉब्लम थी? खर्राटे आते थे? मुझे खर्राटे आते थे बहुत, और सांस सांस से अटक रही थी मुझे। अभी 2 महीने पहले आपका ऑपरेशन हुआ? हाँ जी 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 जी। अभी आपको खर्राटे आते नहीं आते? ना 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 ना, इस टाइम कुछ नहीं आते मुझे सांस खर्राटे। अटकती भी रहती ना है? ना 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 ना, बिल्कुल बिल्कुल। एक्चुअली मुझे घर में भी बोलते थे, जब मैं सोता था कहीं पे भी, तो अगर तीसरी मंजिल के भी लोग वो भी सुन रहे थे मेरे खर्राटे, इतने मुझे खर्राटे होते थे। अभी सुबह उठते हैं तो आपको नींद आती रहती है? हाँ, फ्रेश? ना ना, बिल्कुल बिल्कुल नॉर्मली जैसे ही इंसान सोता है आराम से, मुझे बिल्कुल मतलब मेरे बच्चे भी बोलते हैं कि पापा आपको पता नहीं चलता है आज सोने का। नहीं, और जब आप सुबह उठते हैं तो आपको अभी फ्रेश लगता है कि अभी भी नींद आती रहती है? ना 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 ना, अभी फ्रेश लग रहा है। अब नींद वींद वो परेशानी नहीं थी। मैं दिन में भी जहाँ पे बैठता था मुझे ऐसे होता था, मैं सो जाता था। आज वो प्रॉब्लम, अपने टाइम पे सोता हूँ, अपने टाइम पे उठता हूँ। अब दिन में नींद नहीं आती? ना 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 ना, बिल्कुल भी नींद नहीं आती है। वजन कितना कम हुआ उस समय से? उस समय से मुझे हो गया तकरीबन 14 किलो वजन कम हो गया? हाँ जी जी जी। तो आपने उसके लिए बहुत मेहनत की कि अपने आप वजन कम हो गया? नहीं नहीं, थोड़ा बहुत की भी मेहनत, मगर उतना भी नहीं, क्योंकि मैं जो भी बोलता हूँ मुझे आदत है, मैं मुंह पे बोलता हूँ बात। जो भी मैंने मतलब मेहनत उतनी भी नहीं की कि जब से सर्जरी हो गई मुझे, तब से मुझे बहुत वेट कम हो गया, लॉस हो गया 14 किलो, वो बहुत हो गई लॉस होना।